नमस्कार दोस्तों। कहते हैं ना, सबसे पहला सुख जो है वो निरोगी काया। पैसे का क्या है, पैसा आपके पास जितना मर्जी हो, आपको कोई तकलीफ़ हो जाए, आप बड़े बड़े हॉस्पिटल में लाखों रुपया खर्चने के लिए तैयार हो जाते हैं, पर ठीक नहीं होती। वही चीज़ आप पैसा कमाने और पैसे की तरफ ध्यान देने की बजाय अपने शरीर के तरफ ध्यान दें और हमेशा चेकअप कराते रहें। आपके आसपास बहुत वैद्य होते हैं, बहुत से डॉक्टर होते हैं। वो ज़माना तो रहा नहीं जब 50 कोस को एक वैद्य होता था। डॉक्टर तो होते ही नहीं थे उस ज़माने में, बहुत कम कहीं कहीं वैद्य होते थे। बाकी यह हर गांव में कोई ना कोई बुज़ुर्ग होता था जो कुछ ना कुछ सलाह दे देता था, उसकी सब मानते थे, करते थे, उसका प्रयोग करते थे और ठीक भी होते थे। आज तो टाइम ऐसा है कि हर जगह डॉक्टर बैठा है आपके पड़ोस के अंदर। अरे शर्माइए मत, सोचिए मत, अपने पास के डॉक्टर के पास जाइए, हर महीने चेकअप कराइए, नहीं तो 3 महीने में एक बार अपना बीपी, शुगर, जो चीज़ भी डॉक्टर कहता है, अगर आप चेक कराते रहते हैं तो आपको बहुत जल्दी किसी भी बीमारी का पता चल जाता है और उसका आप जल्दी से जल्दी इलाज कर लेते हैं मामूली सा होने पर, तो फिर आपको तकलीफ़ नहीं होती। नहीं तो फिर ऐसी बीमारियां हो जाती हैं, सारी उम्र दवाई खानी पड़ती है, सारी उम्र दवाइयाँ खाते रहते हैं, फिर भी ठीक नहीं होते। एक दवाई खाते हैं, दूसरी बीमारी हो जाती है, फिर कह देते हैं कि ये इस दवाई का साइड इफ़ेक्ट होता है, उसका दवाई का साइड इफ़ेक्ट होता है, उसकी दवाई का ऐसे होता है। अरे भाई, आप ये नहीं कहते कि हम देर से अपना इलाज शुरू करते हैं, बहुत देर से, जब बहुत देर हो चुकी होती, और सब चीज़ की तरफ ध्यान देंगे। हमें मोटरसाइकिल चाहिए, स्कूटर चाहिए, कार चाहिए, मोबाइल चाहिए। मोबाइल थोड़ा सा ख़राब हो, भागे भागे उसी समय जाएंगे, थोड़ा सा भी वो कर रहा हो उसी समय भागे भागे जाएंगे, ठीक कराएंगे। अपने शरीर का कोई ध्यान नहीं, ना कभी व्रत रखते हो, ना कभी परमात्मा का नाम लेते हो, ना कभी वो करते हो। क्या कहें, कुछ वक्त निकालो अपने लिए, शांति से बैठो, शांत आके बैठ जाओ, जिस चीज़ को मानते हो उसको जो है बार बार जो है उसका शुक्रिया अदा करो, यही बहुत होता है। कोई ये नहीं है कि 6 घंटे बैठ के राम राम जपना है, ऐसा कुछ नहीं, या कुछ जपना है जो। अरे आप 1 मिनट भी सच्चे दिल से उसका नाम लोगे तो पा। अपने आसपास के डॉक्टर को चेक कराते रहिए कृपया, ताकि आप सदा स्वस्थ रहें। देखिए, आज का जो आपका सवाल तो छोटा सा है, लेकिन खांसी एक अलार्म है जो बड़ी बीमारी हो सकती है उससे। खांसी होते ही अपने आप को ये ना समझें कि खांसी कोई चीज़ नहीं है। अरे खांसी तभी होती है जब हमारा शरीर जो है किसी बीमारी की तरफ बढ़ रहा होता है, या किसी ना किसी प्रकार हमें बलगम हो गई, कुछ और हो गया, कुछ नज़ला गिरने लग गया, या कई और कारण है, या हमारे अंदर खुश्की आ गई। कई बार तो ऐसा होता है गुर्दे फेफड़े ख़राब होने पे खांसी होती है। आपने थोड़ी सी खांसी हुई, घर में दवाइयाँ खाते रहे और चेक नहीं कराया। 1 आध दिन दवाई खा के देख लो, 2 दिन, अगर आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता तो चेक कराइए। अगर ज़्यादा ही अगर ऐसा है तो मैं आपको बता रहा हूँ, घरेलू चीज़ें इनका यूज करते रहिए। थोड़ी सी भी खांसी का शक हो, इनका यूज कीजिए, आप बिल्कुल ठीक होंगे। 1 चम्मच तुलसी का रस, 1 चम्मच अदरक का रस और 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 3 बार
सेवन करने से कफ और खांसी से राहत मिलती है, प्रयोग करके देखना। इसके अलावा अगर इतनी मेहनत नहीं करना चाहते, सामान इकट्ठा करके पीसना कूटना करना, तो एक काम कर सकते हैं, अंजीर मिलती है, अंजीर खाते रहिए। कभी कभी अगर तकलीफ़ नहीं है तब भी अंजीर खाते रहिए। अंजीर खाने से क्या होता है, छाती में जमा जो बलगम है वो निकल जाता है और खांसी में छुटकारा मिलता है। देखिए, एक आध अंजीर भी अगर आप हफ्ते में 2 अंजीर खाएंगे, अगर छाती में आपकी बलगम जमना शुरू हो गया है वो साफ़ हो जाएगा और खांसी नहीं होगी। और कोशिश कीजिए खांसी ना ही हो। देखिए, इसके अलावा अगर अंजीर भी महंगी होती है, ना लेना चाहें तो बड़ी इलायची ले लीजिए। बड़ी इलायची आम मिल जाती है काले वाली, उसको पीस लीजिए। उसका चूरन 2-2 ग्राम दिन में 3 बार पानी के साथ लेने से सभी प्रकार की खांसी में आराम मिलता है। देखा दोस्तों, कितने आसान घरेलू चीज़ें हैं। अरे नहीं वैद्य के पास जाते, नहीं करते इन चीज़ों का। कभी कभी आपको कुछ नहीं है तब भी प्रयोग कर लो, होने वाला जो है उसको ये साफ कर देगी जो होने वाला है। तो आपको वो अलार्म नहीं बजेगा आपका। अलार्म एक खांसी है, खांसी जो है एक अलार्म है बड़ी बीमारी के आने का। इसलिए इसको जो है ऐसा मत समझें छोटी मोटी चीज़ है, फ़ौरन इलाज करें। भला खांसी आने से पहले जो चीज़ें मैंने बताई हैं, कुछ मौसम बदलने लगे या ऐसा कुछ हो तो इनका प्रयोग करके अपने आप को तंदुरुस्त रखिए। और माफ़ कीजिए कि आज ज़्यादा बात हो गई है, तो आप इसका बुरा न माने व मेरे चैनल का लाइक शेयर करते रहें और नए हैं तो सब्सक्राइब करें ताकि सब पे पहुँचे, सबका फ़ायदा हो। धन्यवाद आज का वीडियो देखने के लिए।